हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल छोटी सी लाइफ। कल हमने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था, वो थी लैपटॉप की अनबॉक्सिंग जो लिया था अमेज़ॉन से। तो चलिए आज हम आपको अपना लैपटॉप दिखाते हैं। तो शैल वी स्टार्ट? ओके, 5 4 3 2 1 लेट्स गो। ये है हमारा लैपटॉप का व्यू। ऊपर से ये बहुत स्मूथ है एंड नीचे से भी ये इसमें कूलिंग के लिए दिया हुआ है। बहुत लाइट वेट है एंड सबसे बेस्ट पार्ट है इसका लोगो, बहुत ऑसम है गाइस, सीरियसली। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट व्यू है जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अब इसमें स्पेसिफिकेशंस जो हैं ये सामने दिए हुए हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। अब हम लैपटॉप को बैक साइड से दिखाते हैं, देखते हैं इसका लोगो कैसा दिखता है। जब ये लैपटॉप स्टार्ट होता है, स्पेशल इस टाइम जब वो लाइटिंग आती है ना, आई लव दिस, बहुत प्यारा लगता है सीरियसली। हमने लैपटॉप को कुछ देर के लिए चार्ज होने दिया था एंड उसके बाद हमने जब ये स्टार्ट किया तो मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूं। दैट्स ऑल फॉर टुडे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब एंड लाइक करना ना भूलें। थैंक यू एंड स्टे ट्यून फॉर आवर नेक्स्ट वीडियो।